بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله القادر المقتدر القدير والصلاة والسلام على السيد البشير النذير وعلى آله وأصحابه وبارث حاله الأمين المكين وفي الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى سبحان الله وذكر اسم ربه فصلى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا تكريما لحق نبيه وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ووارث حاله وعلى من لديه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم چلے جب حضور سوئے فلک بلغ العلا بکمالہ کوئی دیکھے رخ کی چمک دمک کشفت تجا بجمالہ وہ ہیں بے مثال دریچے شک حسنت جمیع و خصالہ انہیں دیکھ لیں تو پڑھیں ملک صلو علیہ وآلہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبارک علیہ وعلى آله وصحبه ووارث حاله وعلى من لديه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ تبارک و تعالی کا فضل و احسان کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اس نورانی اور بابرکت محفل میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی. قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس محفل کو سجایا سوارا اور آپ تمام حضرات جو اپنے گھروں سے چل کر اس محفل میں شرکت کے لیے تشریف لائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت دنوں سے یہ بات ہو رہی تھی کہ گھر میں بہت دنوں سے جلسہ نہیں ہوا ہے, جلسہ چاہیے. 9 مئی کی تاریخ منتخب کی گئی, 1-2 مہینے پہلے سے تاریخ طے ہو گئی تھی اور جس کے نتیجے میں آج ہم لوگ اس محفل میں شریک. کل مجھے باہر جانا ہے, میرا سفر شروع ہو جائے گا. حضور تاجدار اہل سنت محبوب غوث اعظم فخر قادریت پیر و مرشد الشیخ مولانا عبد الحمید محمد سالم قادری نور اللہ مرقدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کی شمسی تاریخ کی مناسبت سے 9 مئی کا دن منتخب کیا گیا تھا, کیونکہ درگاہ شریف میں حضرت کا عرس 3 شوال کو منایا گیا. تو یہ ہوا کہ انگریزی تاریخ کے حساب سے, مئی کے حساب سے یہ جلسہ کھریر میں منعقد کیا جائے, یہاں پر لیا گیا. کھریر والوں سے اور کھریر سے حضور تاجدار اہل سنت کو ایک محبت بھی تھی اور کھریر والوں کو بھی حضرت سے بہت محبت. تو اس مناسبت سے یہ عرس کی محفل یہاں منعقد کی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے فیوز و برکات سے ہمیں مالوان کریں. بہترین پروگرام چل رہا ہے آپ کا, شاندار رات خانی ہوئی اور پھر ایک بہترین نصیحت آموز خطاب ہم نے سماعت کیا. وقت بھی کافی ہو چکا ہے,
मैं बहुत ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगा, बहुत मुख्तसर अंदाज में और बेहद कम वक्त में कुछ अर्ज करने की कोशिश करूँगा। हुज़ूर ताजदार अहले सुन्नत ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बेकस पनाह में नात के ये चार मिसरे पेश किए थे। फरमाते हैं कि ताहा तासीन मीम कहता है, ताहा तासीन मीम कहता है और रऊफ रहीम कहता है, ताहा तासीन मीम कहता है और रऊफ रहीम कहता है, उनके अखलाक को खुदा उनका खुद ही खुल्के अजीम, उनके अखलाक को खुदा उनका खुद ही खुल्के अजीम कहता है। बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि इस तरह की बातें शिर्क व बिदअत है। तो भाई ये शिर्क व बिदअत हमने तो की नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद कुरान में रऊफ रहीम कहा। अल्लाह भी रऊफ रहीम है और उसने अपने प्यारे हबीब को भी रऊफ रहीम फरमाया। अल्लाह की शान तो रऊफ रहीम है हर किसी के लिए, मगर अपने हबीब को हर किसी के लिए रऊफ रहीम नहीं कहा उसने। उसने फरमाया बिल मुमिनीना, मेरा हबीब मोमिनों के लिए रऊफ रहीम। कलमा पढ़ने वालों के लिए, अल्लाह पर ईमान लाने वालों के लिए, जो लोग अल्लाह पर ईमान ला चुके उनके लिए रऊफ रहीम है। बात वाजे हो गई, जिनका ईमान अल्लाह पर नहीं है वो रऊफ रहीम नहीं मानता है, जिनका ईमान अल्लाह पर है वो रसूल पर रऊफ रहीम मानता है। कोई लड़ाई झगड़े की बात नहीं, ताहा तासीन मीम कहता है और रऊफ रहीम कहता है, उनके अखलाक को खुदा उनका खुद ही खुल्क अजीम कहता है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व शफीना व हबीबिना व मौलाना मोहम्मद व बारिक व सल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। और अपने गौस पाक की बारगाह में चार मिसरे पेश किए, फरमाते हैं कि गम को खुशियों में ढाल देते हैं, गम को खुशियों में ढाल देते हैं, डूबी नाव निकाल देते हैं, गम को खुशियों में ढाल देते हैं, डूबी नाव निकाल देते हैं, उनको दी है खुदा ने ये कुदरत, वो कजा को भी टाल देते हैं, वो कजा को भी टाल देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व शफीना व मौलाना मोहम्मद व बारिक व सल्लम व अला आलिहि व असहाबिहि व वारिसिहि व अला वलदै सलातु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलाना ने जिस आयत करीमा को सरनामा बयान करार दिया था, उसी आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया है। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, कद अफलाह मन तज़क्का व ज़कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला, कामयाब हो गया वो, बल्कि यकीनन कामयाब हो गया वो, उस शख्स की कामयाबी में कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं। आप सोचिए कामयाब होने के लिए लोग कितनी कितनी मेहनत करते हैं। अभी इलेक्शन चल रहा है, आप सोचिए कैसी कैसी मेहनत आदमी कर रहा है, किस तरह कामयाब होने के लिए, कामयाब हो जाएगा, पैसे भी खर्च कर रहे हैं, प्रचार भी कर रहे हैं, लोगों से माफियां भी मांग रहे हैं, लोगों को मना भी रहे हैं, खुद भी कह रहे हैं, दोस्तों से भी कहलवा रहे हैं, पूरा घर खानदान बिरादरी लगी हुई है, दोस्त अहबाब लगे हुए हैं, मोहल्ले वाले लगे हुए हैं, सब लगे हुए हैं। क्यों? कामयाबी चाहिए,
और मजे की बात यह है कि इतनी ताकत झोंकने के बाद भी कोई गारंटी नहीं कि कामयाब हो जाओ। है किसी के पास कोई कामयाबी की दलील? खरेर में लोग खेती करते, आपने हल चला लिया, दाना बो दिया, खाद लगा दी, पानी लगा दिया, कोई गारंटी नहीं कि कामयाब हो जाओ। कौन गारंटी दे रहा है कि जो फसल बोई है ये अच्छी निकलेगी? कौन गारंटी दे रहा है कि बारिश और तूफान नहीं आएगा? बिहार में और बंगाल और बांग्लादेश में कितना सैलाब आता है, सारी फसल खराब हो जाती है। बस ये कि आप बस अगले हफ्ते फसल काटनी है कि लीजिए बारिश आ गई सैलाब आ, कोई गारंटी नहीं, कामयाब नहीं हो सके। तालीम के मैदान, अभी परसों नीट का पेपर हुआ है, 22-23 लाख लोग बैठे इसमें। ये सबको मालूम है कि 22 लाख लोग जो बैठे हैं कि 22 के 22 लाख कामयाब नहीं होंगे, सबको पता है। और हर शख्स अपने आप को उन नाकामयाब लोगों में गिन भी नहीं रहा है, इसी इत्मीनान के साथ कि हमें कामयाब होना है, मगर होता क्या है, कोई गारंटी, कोई जमानत नहीं है कि कामयाब होंगे भी कि नहीं होंगे। लेकिन और ये कामयाबी भी दुनिया की चंद रोजा कामयाबी, 4 दिन की जिंदगी है, इसमें क्या नाकाम और क्या कामयाबी। अगर इलेक्शन जीत भी गए तो क्या होगा, 5 साल के बाद फिर कोई दूसरा आ जाए, हो सकता है कि नहीं? मगर आजकल जैसा माहौल चल रहा है तो बाई इलेक्शन भी हो जाते हैं, सदस्यता भंग रद्द हो जाती है। लीजिए साहब, अभी एक ही साल हुआ था कि सदस्यता भंग हो गई, अब बाई इलेक्शन हो, कानून है हिंदुस्तान का चलता है। या यही लीजिए था कि बहुत कामयाब हुए भारी मतों से मगर इंतकाल हो गया, जिस कुर्सी को ताक रहे थे उसमें बैठ नहीं पाए, हालांकि ये कुर्सी बहुत छोटी डाल दी है खरेर वालों ने, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं उकड़ू बैठा हुआ, इतनी नीची कुर्सी, मेरे घुटने ऊपर है ऊपर नीचे, मगर हम तो फकीर लोग हैं, मैं कुर्सी वर्सी को इतना रूम ही नहीं फरमा। तुम लोग मोहब्बत से बैठ बुलाते हो, मुझे तो तुम अगर प्याल में बैठा दो उसमें बैठ जाऊंगा। और अब तो दीवान खाना बन गया, वरना पहले खरेर वाले जानते कि पूरा उर्से कादरी तुम्हारे प्याल में होता था, कोई बिछाई जाती थी नीचे। तो कोई जमानत नहीं कामयाबी, हो भी गए तब भी क्या कर लोगे, हो सकता है कि कामयाब होने के बाद जेल हो जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अद अफलाह मन तज़क्का, फरमाया कि कुछ नहीं करना है, ना इलेक्शन का प्रचार है, ना पैसा खर्च करना है, ना नारे लगाने हैं, ना ढोल पीटना है, ना रात रात भर जागना है, ना दिन दिन भर घूमना है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहला माना और पहली तफसीर इस आयत की यह है, अद अफलाह मन तज़क्का, जिसने अपने दिल को कुफर और शिर्क से पाक कर लिया, कद अफलाह यकीनन कामयाब। हे हे हे, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कुछ मुफस्सरीन ने कहा कि यह आयत करीमा ज़कात के बारे में है, दूसरे उलमा ने कहा कि नहीं, ज़कात के बारे में हो नहीं सकती क्योंकि मक्की है, तो ज़कात की फर्जियत तो यहां वाजिब साबित होगी नहीं। तो कद अफलाह काम, यकीनन वो कामयाब हो गया, कौन, मन तज़क्का, जिसने दिल को साफ कर लिया, पाक कर लिया। किस चीज से पाक कर लिया? पहला माना यह है कि कुफर और शिर्क से पाक कर लिया। बात समझ में आ रही करे वालों, क्यों फखर दिया, समझ रहे हो, वैसे ही सरेदार है। जिसने कुफर और शिर्क से दिल को पाक कर लिया वो क्या हो गया, जल्दी बोलो, जोर से बताओ, तो मुबारक हो खरेर वालों, कुरान जमानत देता है कि तुम कामयाब हो, क्योंकि तुमने अपने दिल को कुफर और शिर्क से पाक कर लिया। अब अगर लड़का इम्तिहान में फेल हो जाए तो दिल छोटा ना करना,
प्रधानी का इलेक्शन हार जाओ तो दिल छोटा मत करना, कारोबार में घाटा हो जाए तो दिल छोटा न करना, फसल अच्छी ना हो गए तो दिल छोटा न करना, क्योंकि कुरान तुम्हारी कामयाबी की जमानत देता है। अब असलह मन तज़क्का, वो कामयाब है जिसने कुफ्र और शिर्क से दिल को पाक कर लिया। कामयाब हो कोल्ड स्टोर में आलू रखे, दानिश ने भी बनाया दानिश, मगर तुम कामयाब, आलू रखने वाले भी कामयाब है जिन्होंने रखवाए वो भी कामयाब, खेती करने वाले भी कामयाब जिनकी फसल होगी वो भी कामयाब, जिनकी नहीं होगी वो भी कामयाब। तो पहली सीढ़ी कामयाबी की, और ये वो कामयाबी है जिस कामयाबी को हासिल करने के लिए इंसान को पैदा किया गया। यकीन मानो तुम्हें कोल्ड स्टोर बनाने को पैदा नहीं किया गया था, आलू उगाने के लिए पैदा नहीं किया गया था, भैंसे पालने के लिए पैदा नहीं किया गया था। तुम्हारी पैदाइश का मकसद यह था कि तुम बाशऊर होते ही अपनी जबान से इस बात का ऐलान करो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो तुम कर चुके, तुम कामयाब हो। दुनिया कहती फिरेगी ये नाकाम है, ये फेल हो गए, ये पीछे रह गए, ये ऐसे कहते रहे, उसके कहने से क्या होता है? कुरान को देखो कि वो क्या कह रहा है। वो कह रहा है कि तुम यकीनन कामयाब हो, और जिसको कुरान कामयाब कह दे उसको दुनिया में कोई नाकाम कह नहीं सकता। अब वो नाकाम नहीं है, अब जिंदगी चाहे रोते हुए गुजरे या हंसते हुए गुजरे, सेहत में गुजरे या बीमारी में गुजरे, तंगी में गुजरे, मालदारी में गुजरे, जिस हाल में चाहे जिंदगी गुजरे, कुरान कह चुका कि तुम कामयाब हो। और कहां कामयाबी है? कि कामयाबी वहां की है कि जहां पर किसी भी तरह से कोई मामला तय हो नहीं सकता, कुछ ले दे के मामला बन नहीं सकता, किसी सिफारिश से मामला बन नहीं सकता, कोई प्रेशर डाल के मामला बन नहीं सकता। ये कामयाबी है दोजख और जन्नत के दरमियान की, ये कामयाबी है अल्लाह के महबूब और पसंदीदा बंदे और अल्लाह के नापसंदीदा बंदे के दरमियान। तो सबसे पहली सीढ़ी तो ये है, कद अफलाह मन तज़क्का, यकीनन वो कामयाब हुआ जिसने कुफ्र और शिर्क से पाक कर लिया, अपने दिल को साफ कर लिया। तो एक कामयाबी जनरल हो गई सबकी, इस कामयाबी में सब बराबर, किसी का कोई रिजर्वेशन नहीं है, ये जनरल सीट है। अभी बातें मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इलेक्शन चल रहे हैं, तो इलेक्शन वाली जो है वो टर्मिनोलॉजी बोल देता, क्योंकि मैं गैर सियासी आदमी हूँ, वैसे तो मैं कोई सियासत की बात करता नहीं, मेरी तकरीर नहीं बचती जिसमें कोई बातचीत कर लेता। तो ये जर्नल है, कहीं का हो, किसी दुनिया के किसी हिस्से का हो, गोरा हो, काला हो, पीला हो, नीला हो, कोई अरबी बोलने वाला हो, अंग्रेजी बोलने वाला हो, कि हिंदी बोलने वाला हो, कि फ्रेंच है, डच है, चाइनीज बोलने वाला, चावल खाने वाला हो कि रोटी खाने वाला, सत्तू खाने वाला हो कि खजूर खाने वाला, ये जर्नल है हर किसी के लिए, और ये जरूरी है हर किसी के लिए। ये कामयाबी हासिल करना जरूरी है, इसीलिए पैदा किए गए हैं कि ताकि हर इंसान इस कामयाबी से हमदार हो जाए, अपने दिल को कुफ्र दलालत से पाक कर लिया। अब कुफ्र शिर्क से पाक कर लिया, सब बराबर हो गए, कामयाबी हो गई, सबकी कामयाबी बराबर। इस कामयाबी में अंबिया मुरसलीन भी, सहाबा ताबईन भी, शुहदा सालिहीन भी, आइम्मा मुज्तहिदीन भी हैं, नेक भी हैं, गुनाहगार भी हैं, मुत्तकी भी हैं, फासिक भी हैं, सब बराबर। कुफ्र और शिर्क से निकल गए, मुसलमान हो गए, सब बराबर। दूसरा माना और मजीद कामयाबी की तरफ आई, अभी तो एक जनरल सतह है, सब कामयाब है, और कामयाबी अब अपने दिल से कुफ्र और शिर्क को साफ कर लिया,
قد افلح من تزکا, کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے دل سے گمراہی کو دور کر لیا. کفر و شرک سے ہٹ تو پہلے ہی پاک ہو گئے تھے, اب اطاعت رسول میں آ گئے, رسول اللہ کی پیروی میں آ گئے, پابند صوم و صلات ہو گئے, اللہ کے احکامات پر سر جھکانے لگے. اب یہ کامیابی کی دوسری منزل, جس نے اپنے دل کو اپنے نفس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں لگا دیا, مطیع و فرما بردار ہو گیا, قد افلح, تحقیق یقیناً وہ کامیاب ہو. اب وہ جس میدان میں ہو اس میدان میں کامیاب ہو, جس جگہ ہو. کوئی عالم ہے, اگر اس نے علم کے میدان میں اپنے دل کو صاف کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لی, تو عالموں میں کامیاب ہو. وہ عالموں میں کامیاب ہو. صوفی ہے کوئی, صوفی ہے جو مانا آج کل دنیا میں چل رہا ہے, اس نے اپنے دل کو رسول اللہ کی پیروی میں لگا دیا, تو صوفیوں میں کامیاب ہو گیا بے شک. اور مزید ترقی, جو جتنا کام جتنا صفائی کرتا چلا گیا وہ اتنا کامیاب ہوتا چلا گیا. بات دل کی صفائی کی, جو جس نے اپنے دل کی جتنی صفائی کر لی وہ اتنا کامیاب ہو گیا. اب آپ کو میں مثال دیتا ہوں, جب گھروں پہ پینٹ ہوتا ہے تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ایسی پلاسٹر جو بغیر پلاسٹر کی دیوار پہ آپ پوچھی لے کر پتائی کر دیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس دیوار کو آپ نے صاف کیا, دھول مٹی ہٹائی, پھر اس پہ ایک استر کیا سفید رنگ. اب جب وہ استر تیار ہو گیا, اب آپ نے جو سا چاہا کلر اس پہ جیسا جیسا کلر کرتے چلے جائیں, تو یہ سمجھیے کہ کلمہ جو ہے وہ دل کا استر ہے. دل پر کفر اور شرک کی گرد و غبار تھی وہ دور ہو گئی, اب دل ایسا ہو گیا کہ جو رنگ چڑھاؤ گے چڑھ جائے. اب رنگ جو چڑھا گیا اس کے اوپر, جس کو جو رنگ سمجھ میں آتا ہے, کسی کو قادری رنگ سمجھ میں آیا, کسی کو چشتی رنگ سمجھ میں آیا, کسی کو سہروردی رنگ سمجھ میں آیا, کسی کو نقشبندی رنگ سمجھ میں آیا, تو جو جیسا کامیاب ہوتا چلا گیا, دل کو چمکاتا چلا گیا, اتنا کامیاب ہوتا چلا گیا. آج جس ذات گرامی کے نام سے ہم اس مجلس میں بیٹھے ہیں, انہوں نے اپنے دل کو اس قدر صاف کیا کہ وہ ہمارے بھی محبوب ہو گئے اور وہ سے آزم کے بھی محبوب. اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں اپنے آپ کو فنا کر دینا, اپنے آپ کو مٹا دینا, ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا خیال رکھنا, ان پر عمل کرنا, اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا, لوگوں کی ہدایت کا سامان کر دینا, ان سب چیزوں سے مل کر دل کی صفائی ہو جاتی ہے. اور پھر صفائی ہوتی چلی الگ الگ مرتبے. غریب نواز نے اپنے دل کی صفائی کی, سلطان الہند ہے. پھر غوث اعظم کے دل کی صفائی ہے, سلطان الاولیاء ہے. مولا علی مشکل کشا کے دل کی صفائی ہے, فاتح باب ولایت. صدیق اکبر کی دل کی صفائی ہے, افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق. دل کی صفائی پر ہے. تو یہ کامیابی جو ہے, قد افلح من تزکا, دل کو صاف کرو گے تو کامیابی کی ضمانت قرآن دے. کفر و شرک سے پاک ہو گئے, ایک کامیابی مل گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری میں آ جاؤ گے, دوسری کامیابی ملے گی. اور اپنے آپ کو ان کی فنا, ان کی اتباع میں فنا کر دو گے تو اور کامیابی ملے گی. جیسے جیسے اللہ کا قرب حاصل ہوتا جائے گا, کامیابیوں کی منزلوں پر فائز ہوتے چلے جائیں گے. اب جب دل پاک ہوا, جب دل صاف ہوا, کفر و شرک سے نکل آئے, کلمہ پڑھ کر مومن ہو گئے, اللہ کے فرما بردار ہونے کا اعلان کر دیا, تو اس کامیاب انسان کے بارے میں اللہ فرماتا ہے, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ. دل کو صاف کر لیا تو کیا ہوئے, کامیاب ہو گئے. دل کو صاف کیا, دل کو صاف کیا اور اپنے رب کے نام کا ذکر کیا.
अब इस्मुल्लाह का जिक्र किया, रब के नाम का जिक्र किया, फसल्ला और नमाज कायम कर दी। अल्लाह का जिक्र और नमाज दो अलग अलग बातें नहीं है इस आयत करीमा में, दोनों बातें एक ही। अल्लाह नमाज अल्लाह का जिक्र है, जो नमाज पढ़ता है वो अल्लाह का जिक्र करता है, नमाज पढ़ना अल्लाह का जिक्र करना है, अल्लाह को याद करना। तो अपने रब के नाम को याद किया, पहले क्या किया था, दिल साफ किया, रब के नाम को याद किया यानी नमाज पढ़ी, जिसके नतीजे में फसल्ला, जब नाम के नतीजे में क्या हुआ, नमाज पढ़ी, आपने नमाज पढ़ी, अब कामयाब हुए। समझ में आया कि शिर्क और कुफ्र को दिल से दूर करना कामयाबी की पहली चीज, और नमाज और इबादत का जिक्र करके ये ऐलान कर दिया कि अब जो अल्लाह ने जिम्मेदारी दे दी, जो फराइज और वाजिबात और जो पाबंदियां और जो कानून आप पर लागू कर दिए हैं उनके तहत अपनी जिंदगी गुजारी, तो मुकम्मल कामयाबी हो। अब इस कामयाब इंसान में किसी को डाउट नहीं, अब वो अपनी सल्तनत छोड़कर चला आए, यमन से चला आए, बदायूं के जंगलों में एक फूस की झोपड़ी डाल है, कामयाब। क्या बात है, वाह वाह, दुनिया कहेगी कि तुम महलों को छोड़कर सोत नदी के किनारे अपनी मड़ैया डाले बैठे हो, तुम नाकाम हो गए, मगर कुरान कहता है कि ऐ शाह विलायत तुम दुनिया वालों की बातों में ना आना, ऐ सुल्तानुल आरफीन तुम इन दुनियादारों की बातों में ना आना, तुमने यमन छोड़कर नाकामी अभी नहीं खरीदी है, तुमने कामयाबी को गले लगाया। तुम तो कामयाब, तुम कामयाब हो, बात समझ आई कामयाबी। अब आप कहेंगे कि भाई ये कामयाबी बड़ी महंगी है, हम तो नहीं छोड़ पाएंगे अपना घर, वो यमन छोड़ के आ गए, हम घर नहीं छोड़ पाएंगे। मत छोड़िए, आपसे ये मुतालबा भी नहीं, अगर हर आदमी अपना घर छोड़ दे तबलीग किस पर करेगा, वो यमन से यहां आ गए आप यमन से वहां चले जाए बात बराबर रह जाएगी, वो आए थे आपके लिए आप चले गए छोड़ दोगे, बात समझ में आ रही। वो यहां पर आए और एक अपने साथ एक हिदायत लेकर आए, हमारी जिम्मेदारी और हमारा काम यह है कि हम लब्बैक कहकर उस हिदायत को पकड़ें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें, तो फिर हमारी जिंदगी भी कामयाब होगी। अब रह गई दुनिया की जिंदगी, ये तो आखिरत की जिंदगी हो गई, जन्नत वाली जिंदगी हो गई, कामयाब हो गए दुनिया की जिंदगी। तो दुनिया की जिंदगी याद रखो, दुनिया जो है एक जिस्म है, ठीक है, इसमें हर चीज का एक आकार है, एक साइज है, हर चीज है, इसको तोल सकते हैं, नाप सकते हैं, गिन सकते हैं, उसका एक जिस्म होता है। और आखिरत की कामयाबी और आखिरत ये रूह है, ईमान, अकीदा, नेकामाल, इताअत रसूल, ये क्या है, ये रूह की मंजिल है, और जिस्म हमेशा रूह के ताबे होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि रूह कुछ चाह रही हो और जिस्म कुछ चाह रहा है, ऐसा नहीं होता। रूह जिस्म से निकल जाती है, उस जिस्म को आप कहते हैं मैयत है, ये लाश है, मुर्दा है। तो जिस्म हमेशा रूह के ताबे होता है, ना कि रूह जिस्म के ताबे होती है। तो अगर आखिरत की कामयाबी आपने हासिल कर ली तो दुनिया तो अपने आप कामयाब हो जाएगी, पर दुनिया की कामयाबी के लिए आपको गौर व फिक्र की जरूरत नहीं होगी। दुनिया में वो भूखा नाकाम होता है कि जिसको खाने की परवाह होती है, वो भूखा नाकाम नहीं होता जिसको खाने की परवाह ना हो। दुनिया में वो गरीब नाकाम है जिसको दुनिया की दौलत की परवाह हो, जिसको दौलत की परवाह ना हो वो गरीब नाकाम नहीं। दुनिया में वो बीमार नाकाम है जिसको सेहत की लालच हो, और जिसको सेहत की लालच ना हो वो बीमार नाकाम नहीं हो। बात समझ में आई, दुनिया की हविस जिसके दिल में होगी और उसके पास दुनिया ना हो तो वो नाकाम कहलाए। किसी शख्स को बहुत पैसे चाहिए थे, जैसे फिरौन, बहुत दुनिया चाहिए थी उसको, नहीं मिल पाई, समंदर में डूब के मर गया, क्या हुआ, नाकाम।
हजरत मूसा को देखा, बात बड़ी जिम्मेदारी की है। हजरत मूसा को भेजा गया था फिरौन को समझाने के लिए और अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए, मगर फिरौन आया नहीं आया, मगर हजरत मूसा फिर भी कामयाब। बात समझ आई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया था कि इंसानों को अल्लाह की तरफ लाए, अबू जहल आया नहीं आया, मगर नबी करीम फिर भी कामयाब। और अबू जहल अपने बाप दादा के दीन पर डटा रहा और ये सोचता रहा कि मैं कामयाबी के साथ दुनिया से जा रहा हूं, मगर रखा हूं हो गया कि नहीं हो गया राजा। तो जिसको जिस चीज की हविस और लालच होगी और वो चीज ना मिले तो फिर नाकाम। एक बंदा मोमिन की नाकामी ये है कि वो अल्लाह का कुर्ब हासिल ना कर सके। एक बंदा मोमिन की नाकामी ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को ना अपना सके। एक मुसलमान की नाकामी ये है कि वो उसवे हसना पर अमल ना कर सके। एक मुसलमान की नाकामी ये नहीं है कि उसके पास पैसे नहीं है। आप तारीफ उठा कर देखिए नबी करीम के वो जानिसार सहाबा जिस तरफ रुख करते थे वहां की हुकूमतों के तख्ते पर जाए, बड़े बड़े सुपर पावर उस जमाने के घुटना टेक के हाथ जोड़ गए कि भाई खुदा के वास्ते रहम करो। और ये उन लोगों के सामने कैसर और किसरा ने अपने घुटने टेक दिए जिनके पास पहनने को बगैर पैबंद के कपड़े नहीं थे, जिनके पास खाने के लिए अनाज नहीं था, जिनके पास लेटने के लिए नर्म गद्दे नहीं थे। जब मुसलमानों का लश्कर फारस के बादशाह के सामने खड़ा हुआ जाकर पर्शियन एम्पायर के सामने, तो उसने कहा कि ये भूखे नंगे लोग हैं, लूट मार करने आए हैं, कुछ पैसे दे दिला के रवाना करो। तो उसने कहा कि मुसलमानों लोग कुछ पैसे ले जाओ, खाते पीते रहना, जब खत्म हो जाए फिर आ जाना, दे देंगे तुम्हें और क्या। वो देख रहा था कि कपड़े फटे हुए हैं, खाने को गल्ला नहीं है, सवारी के लिए घोड़े और ऊंट नहीं है उनके पास, लड़ने के लिए भी हथियार ढंग से नहीं है, ये क्या लड़ेंगे हमसे, कुछ पैसे लूटने आए हैं, दे दो पैसे। मुसलमानों ने कहा कि हमें पैसे की हविस नहीं, हम तो कलमा लेकर आए। आप सोचिए, तो नाकाम वो शख्स होता है कि जिस चीज को तलब कर रहा हो और वो न मिले, फिर नाकाम। अब वो बंदे मोमिन ही क्या जो अल्लाह को छोड़कर दुनिया तलब करे, रसूल को छोड़कर दुनिया तलब करे। दुनिया तो वैसे ही हासिल हो जाती है। आप देखें हमारे पीरो मुर्शिद जिनके नाम से आज का जलसा मुनक्किद किया है, आप जरा सोचें बगदाद शरीफ में गौसे आजम के गुंबद के ऊपर जो कलश है वो चांदी का है, काहे का है, किसी बादशाह ने पेश किया, मगर जब उस सोने उस चांदी के कलश को सोने का करना हुआ तो उस दौर के नकीबुल अशराफ सैयद पीर यूसुफ अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने ताजदार अहले सुन्नत को खत लिखा और कहा कि शेख सालिम उस कलश को सोने का करना है तो बगदाद शरीफ आगे करना है। बादशाह ने, इराक के बादशाह ने, तुर्की के बादशाह ने चांदी का चढ़ाया था, आपके पीरो मुर्शिद ने सोने का चढ़ाया। तो दुनिया तो वैसे ही फकीरों के जूतों में पड़ी रहती है। और यकीन मानो ना किसी से चंदा किया, किसी से चंदा नहीं किया, रसीद नहीं काटी कि मुझे ऐसा काम करना है कलश का, किसी को कानों कान खबर नहीं हुई कि किसको पता चला, आप में से किसी को पता था ये बात? और ये उस जमाने की बात है जिस जमाने में इराक का पैसा डॉलर से इतना महंगा था कि 100 डॉलर के 27 दीनार आते थे, 100 डॉलर के 27 दीनार उस टाइम की बात है। तो दुनिया को बंदे मोमिन दुनिया की तरफ इस तरह रहता है। कभी आपने देखा होगा, गौर कीजिएगा, जब आप चल रहे हो और पीछे से रोशनी पड़ रही हो तो आपका साया आपके आगे होता है कि नहीं? अब आप भागना शुरू करते हैं साये को पकड़ने के लिए, पकड़ पाओगे? आप जितना दौड़ेंगे साया उतना आगे दौड़ेगा। एक तरीका है, आप मुड़कर उल्टा दौड़ना शुरू कर दीजिए तो साया पीछे पीछे दौड़ता रहेगा।
तो दुनिया साए की तरह है, अगर दुनिया की तरफ दौड़ोगे दुनिया तुमसे आगे दौड़ेगी, और दुनिया की तरफ पीट करके अल्लाह की तरफ दौड़ोगे दुनिया तुम्हारे पीछे दौड़ेगी। जिसने अपने दिल से दुनिया की ख्वाहिश निकाल दी वो कामयाब हुआ, जिसने अपने दिल को दुनिया की आलाइशों से पाक कर लिया वो कामयाब। तो मैं अर्जी कर रहा था कि जिस चीज की लालच हो, तलब हो, तड़प हो, वो हासिल न हो तो नाकाम। हम अपने पीर और मुर्शिद की जिंदगी में देखें उनकी तड़प क्या थी, महरेरा उनकी तड़प थी, महरेरा उनके पास, बगदाद उनकी तड़प थी, बगदाद उनके पास है, दौलताबाद उनकी तड़प थी, दौलताबाद उनके पास है, मदीना उनकी तड़प थी, मदीना उनके पास है, मक्का उनकी तड़प थी, मक्का उनके पास है, पीराने इजाम के आस्थाने उनकी तड़प थी, पीराने इजाम उनके पास थे, खरेर वालो तुम उनकी चाहत है, तुम उनके पास, उन्होंने जिसे चाहा वो उनके पास। कौन सी ऐसी चीज है जो ताजदार अहले सुन्नत ने चाही और न मिल गई? ऐसी कोई चीज हो कि जिसको वो चाहते थे वो न मिले तो नाकाम हो। वो चाहते थे शहीद बगदाद को उस मर्तबे पर देखना, इल्म के उस मीनारे और उस बुलंदी पर देखना चाहते थे कि जिसकी तरफ देखने पर बड़े बड़े अल्लामा तो दुहूर की टोपियां गिर पड़ीं। आपने अपनी आंखों से शेख साहब को उस बुलंदी पर देखा। वो चाहते थे कि बगदाद मौला और महरेरा शरीफ की गुलामी का तौब गले में रहे, आखिर तक गले में रहा। वो चाहते थे कि उनके चाहने वाले शम्स महरेरा का नारा लगाते रहे, लगाते रहे आखिर तक। हुआ कि नहीं हुआ? जो चाहा उन्होंने, और जिस चीज को नहीं चाहा उसकी, जिस चीज की कोई ख्वाहिश नहीं की, अगर वो आस्थाने में नहीं है, हमारे पास नहीं है, तो इसमें नाकामी क्या है? हमने कब चाहा कि हम मंत्री बन जाते, हमने कब चाहा कि हमें कोई एमएलसी बना देता, ताजदार अहले सुन्नत ने कब चाहा कि उनको कोई इलेक्शन लड़ा देता? तो बेवकूफी की बात। तो मुसलमानों, उस चीज को चाहो जिस चीज को चाहने का अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया, जिस चीज की चाहत तुम्हें अल्लाह से करीब कर दे, उस चीज को चाहो कि जिस चीज को तुम्हारे दिल की सफाई में किरदार अदा करता है। तो मोमिन बंदे, मोमिन जो है दुनिया की और दौलत दुनिया की परवाह नहीं करता, इसलिए मोमिन कामयाब है। दुनिया की तलब करने वाले सिकंदर आजम, कितनी दुनिया उन्होंने जीत ली थी, हिटलर आधे से ज्यादा यूरोप कब्जा कर लिया था, क्या हुआ उनका? खत्म हो गए, अंजाम बुरा हुआ, दुनिया ने कहा कि नाकाम। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब यूनाइटेड नेशन कायम की गई तो जर्मन को उसका हिस्सा नहीं बनाया, ये नाकामयाब। चीन को हिस्सा बनाया गया, रशिया उसका मेंबर बना, फ्रांस को मेंबरशिप दी गई, इंग्लैंड को दी गई, मगर जर्मन को नहीं दी गई, जिसने आधे से ज्यादा यूरोप कब्जा कर लिया, क्योंकि तुम हारे हुए हो, नाकाम हो। जिस चीज को तुम तलब कर रहे थे उसको हासिल नहीं कर सके। तो कामयाबी और नाकामयाबी इस बात से समझी जाएगी कि जो तलब और चाहत थी वो हासिल हुई कि नहीं हुई। अब आप अपने दिल पर हाथ रखकर बता दीजिए कि आप क्या चाहते हैं और क्या नहीं मिल पा रहा है, और क्या चाहा और क्या मिल गया। अगर आपकी चाहत के मुताबिक आपका दिल मुतमईन ना हो तो तुम नाकाम हो, और अगर चाहत के मुताबिक दिल मुतमईन हो तो आप कामयाब। और आखिरी बात बता दूं, इसके बाद फिर गुफ्तगू खत्म करूंगा, सस्ते सौदे मत किया करो। तुम जो हो वो आलुओं पे और अनाज पे और गेहूं पे और धान पे मान जाते हो। अरे ये सब चीजें तो बनाई ही तुम्हारे लिए अल्लाह ने, किसके लिए बनाई है? तो इंसानों के लिए बनी है, तो इंसानों को मिलकर रहेंगे। तुम्हें पैदा किया है, तुम्हारा रिस्क लिखा जा चुका है, वो तो मिलकर रहेगा। आप कुछ कोशिश करें या ना करें, जो रिस्क लिख दिया गया है वो मिलके रहता है। तो उस पर तो आपको सोचने की जरूरत नहीं है।
जो लिखा है वो मिलना है। तो ये सब चीजें तो भाई, तो इन पर मान जाओ। अरे दाव उस चीज पर लगाओ, चाहत और ख्वाहिश उस चीज की रखो जो आसानी से हाथ नहीं आती। जहां मर्दी दिखाने की पामर्दी और कुव्वते बाजू आजमाना हो, तो फिर पार्टीबंदी के दौरान लड़िया चलाने पर मत आजमा, जो लड़ चला ले वो कामयाब नहीं। अगर अपने जिस्म की कुव्वत और अपनी ताकत और कुव्वते बाजू को आजमाना है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करके तुम अपने पड़ोसी को दबा सकते हो, आसानी से दब जाएगा। अपने रिश्तेदारों को मार सकते हो, आराम से पिट जाएंगे। माशरे में दहशत कायम करना चाहते हो, बहुत आराम से होगी। मगर जो नफ्स तुम्हारे अंदर बैठा है उसको तुम नहीं मार सकते। उसको मारो, इस नफ्स को मारो, इसको दबाओ, इस पर अपनी दहशत बैठा लो, तो फिर ये कामयाबी। ये कौन सी कामयाबी कि पड़ोसी को दबा लिया, गरीब रिश्तेदार को दबा लिया, कौन सी कामयाबी? कामयाबी ये है कि नफ्स को दबा लो, अपनी नफानी ख्वाहिशात का गला रोक दो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे अपनी जिंदगी को गुजारो। नफ्स बड़ी खतरनाक चीज है। कहते हैं कि पूरी दुनिया को शैतान बहकाता है, क्या कि नहीं? और शैतान को किसने बहकाया? शैतान को शैतान के नफ्स ने बहका दिया। ये इतनी खतरनाक चीज है। लिहाजा नफ्स पर काबू होना और उसको दबाना बहुत जरूरी है। तो नफ्स को मारो। बड़े मूजी को मारा, नफ्स अम्मारा को घर मारा। बचपन में स्कूल की किताबों में होती थी तो शेर नर और अजदा मारा तो क्या मारा? बड़े मूजी को मारा, नफ्स अम्मारा को घर मारा। तो अपने पीर के नक्श कदम पे चलते हुए दीन की तरफ मायल होकर अल्लाह और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पे अमल करते हुए अपनी जिंदगी को दीन के मुताबिक, इस्लाम के मुताबिक गुजारेंगे तो वो जनरल कामयाबी तो हमें मिल ही गई है, और उसके ऊपर जो कामयाबी के मरातब और मंजिलें हैं वो भी हमें मिलेंगे इंशाअल्लाह। तो यकीनन कामयाब हो गया वो जिसने अपने दिल को, अपने आप को पाक किया, साफ किया। तो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।